नमस्कार मेरे भाई और बहनों, इस क्लास के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा ट्रांजैक्शन कैसे लगाते हैं पावर डायरेक्टर से विद साउंड। साउंड आपको कहां से मिलेगी, साउंड आपको कैसे डाउनलोड करनी है, साउंड कैसे एडजस्ट करना है, ट्रांजैक्शन कौन कौन सी होती है, कौन सी ट्रांजैक्शन कैसे आप कहां पे लगाओगे, सब कुछ आपको क्लियर इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। इसके अलावा ट्रांजैक्शन कैसे आप कहां पे लगाओगे, सब कुछ आपको क्लियर इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। इसके अलावा आप एडिटिंग सीखना चाहते हैं, आपको एडिटिंग के बारे में किसी भी चीज के बारे में नहीं पता, आप जीरो है एडिटिंग के अंदर, तो आप हमारी इस सीरीज को ज्वाइन कीजिए। 15 दिन के अंदर आप एडिटिंग सीख जाओगे। क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3 इस प्रकार से मैं वीडियो बना रहा हूँ। सभी क्लास के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे, जाइए और ज्वाइन कीजिए और धीरे धीरे सारी वीडियो को देखिए और साथ के साथ में प्रैक्टिस कीजिएगा, आपकी एडिटिंग अच्छी हो जाएगी। तो आप जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक की एडिटिंग आप सीख जाओगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल का बटन जरूर दबा लीजिएगा। चलिए दोस्तों, अभी हम आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें न्यू प्रोजेक्ट को ओपन करना है। न्यू प्रोजेक्ट के अंदर आने के बाद में ट्रांजैक्शन का काम क्या होता है, दो वीडियो को सेपरेट करना और दो वीडियो को जोड़ने के लिए, एक वीडियो से दूसरी वीडियो पे जाने के लिए, एक मोमेंट से दूसरे मोमेंट पे जाने के लिए, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे चेंज करने के लिए, एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे जाने के लिए बीच में ट्रांजैक्शन हम डालते हैं। तो हम ट्रांजैक्शन जिस पे भी आप ट्रांजैक्शन लगाना चाहते हैं वो वीडियो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। मैं एक वीडियो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे एक वीडियो ले ली है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं लोकेशन चेंज कर रहा हूँ, तो इस लोकेशन को अलग करने के लिए मैं यहाँ पे एक कट लगा लेता हूँ। अभी आपका यहाँ पे निशान देखिए, जहाँ पे भी आपको ट्रांजैक्शन लगाना है वहाँ पे एक कट लगाना, आपको कट यहाँ पे ओके करना है। और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा आपको पेंसिल का निशान का, यहाँ पे ओके करना आपको, ठीक है। इसके बाद में स्प्लिट के ऑप्शन पे ओके करना है। ये कट आपका लग चुका है। अब साउंड कहाँ से मिलेगी, इसके लिए सबसे पहले उसके बारे में बात करेंगे। साउंड को ढूंढने के लिए आपको यहाँ पे देखिए निशान सेकंड नंबर पे ओके करना आपको। ओके करने के बाद में लास्ट में देखिए साउंड एफेक्ट्स के नाम से मिल जाएगा आपको ऑप्शन, यहाँ पे ओके करना है। और आपके मोबाइल में इंटरनेट होना ज़रूरी है, ये डाउनलोड करना पड़ेगा आपको सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन की जो साउंड है आपको यहाँ पे एक फोल्डर बना हुआ है, ठीक है, इसके अंदर आपको जाना है। इसके अलावा बहुत सारी साउंड आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो ट्रांजैक्शन की साउंड फिलहाल हमें चाहिए, तो ट्रांजैक्शन पे ओके करेंगे और यहाँ बहुत सारी आपको साउंड मिल जाएगी। अभी आप प्ले करके देख सकते हैं, जैसे कि इसको प्ले करना है आपको तो ओके करना है आपको, और ये प्लस का निशान पे ओके करना है। तो थोड़ा टाइम लगेगा स्टार्ट होने में इसमें, तो अभी फिलहाल इंटरनेट स्लो है इसलिए प्ले नहीं हुआ। अब यहाँ पे देखिए डाउनलोड करने के लिए ये डाउनलोड का ऑप्शन बना हुआ है, ठीक है। और ये एक हार्ट का ऑप्शन बना हुआ है, हार्ट पे ओके करोगे तो ये फेवरेट के अंदर चला जाएगा। तो इस तरीके से आपको सारी साउंड को सुनना है और जिस साउंड का आप ट्रांजैक्शन के अंदर यूज करना चाहते हैं उसको फेवरेट के अंदर डाल लेना है। फेवरेट में डालने का फ़ायदा क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। आपको बैक आना है, सबसे पहले नंबर पे फोल्डर मिलेगा फेवरेट का। जो साउंड आपकी फेवरेट है, ज़्यादा ट्रांजैक्शन के अंदर आप यूज करते हैं, वो फेवरेट के अंदर आ जाएगी। फिलहाल हमने बहुत सारी साउंड आप यहाँ पे डाल रखी है, ठीक है। तो मैंने ये ट्रांजैक्शन डाउनलोड कर रखी है, मैं आपको सुना के दिखाता हूँ। मोस्टली इस साउंड का ज़्यादा यूज किया जाता है, आप भी इस साउंड को ज़रूर यूज करना। अभी आप नाम देख सकते हैं। तो इस साउंड के अंदर 3 साउंड है और मोस्टली साउंड मैं इन्हीं का यूज करता हूं। तो साउंड का यूज करने के लिए आपको प्लस के निशान पे ओके करना है और ये साउंड आपकी यहाँ पे टाइमलाइन के अंदर आ चुकी है, ठीक है। यहाँ पे 3 साउंड है मेरी। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इस ऑडियो को, हम जो नीचे म्यूजिक आया है साउंड वाला, इसको हम यहाँ पे मैच करेंगे। सबसे पहले आपको जूम करना है, नीचे देखिए टाइमलाइन को इस तरीके से जूम कर लेना आपको, ठीक है। और सबसे पहले लास्ट वाले जो 2 साउंड हमें नहीं चाहिए तो इसको डिलीट करना है। यहाँ पे ओके करोगे, साउंड पे स्प्लिट पे ओके करोगे, यहाँ पे कट हो जाएगा आपका। और यहाँ पे ऊपर सबसे पहले नंबर पे यहाँ पे ओके करके डिलीट कर लेना आपको, ठीक है। डिलीट हो चुका है अभी। अब इस साउंड को थोड़ा आगे करना है और आपका ये कट का जो निशान है, ये देखिए कट का जो निशान है, इससे थोड़ा आगे करना आपको। अभी आप देखिए इतना आगे रखना आपको, ठीक है। अब इसके अंदर हम ट्रांजैक्शन लगाएंगे। ट्रांजैक्शन लगाने के लिए यहाँ पे जो निशान बना हुआ है रेक्टेंगल, यहाँ पे ओके करना आपको। ओके करने के बाद में बहुत सारी ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इस साउंड के साथ में कौन सी ट्रांजैक्शन मैच होती है वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे रिसेंटली में देखिए, मैं हर एक वीडियो के अंदर मेरी सबसे पहले नंबर पे 4-5 जो ट्रांजैक्शन इनका ज़्यादा यूज करता हूँ मैं, तो नाम आप देख लीजिएगा। और जो मैं साउंड बता रहा हूँ इस साउंड के साथ में बहुत अच्छे से मैच होती है। तो सबसे पहले मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। आपको ट्रांजैक्शन पे ओके करोगे, ऑटोमेटिक यहाँ पे लग जाएगी, ठीक है। अब आपको बैक करना है और ट्रांजैक्शन में आपको दिखाता हूँ। देखिए
बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। अब ट्रांजैक्शन को चेंज करते हैं। ट्रांजैक्शन को चेंज करने के लिए इस पे रेक्टेंगल पे ओके करना है। ओके करने के बाद में ये ओपन हो जाएगा आपका। और सेकंड नंबर पे देखिए जूम स्लाइड के नाम से आपको यहाँ पे मिलेगी है, जो यहाँ पे ओके करना है। ये लग चुकी है। अब मैं दिखाता हूँ आपको, देखिए दोबारा से दिखाता हूँ। देखिए कितनी अच्छी ट्रांजैक्शन लग रही है हमारी। और ट्रांजैक्शन को हम चेंज करते हैं तो चेंज करने के लिए दोबारा से ओके करना है और रिसेंटली में जाना है आपको। और उसके बाद में जूम इन 01 इसको चूज करते हैं। यहाँ पे ट्रांजैक्शन मेरी चेंज हो चुकी है। अब मैं दिखाता हूँ आपको। तो ट्रांजैक्शन बहुत अच्छी लग रही है अभी। तो इस तरीके से आप ट्रांजैक्शन चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मैं एक ट्रांजैक्शन और चेंज करके दिखाता हूँ आपको। ट्रांजैक्शन पे ओके करना है और उसके बाद में सब ज़्यादातर मैं इस ट्रांजैक्शन का यूज करता हूँ, बैड सिग्नल। इस पे ओके करोगे, ये ट्रांजैक्शन लग चुकी है बट ये साउंड चेंज करनी पड़ेगी। देखिए इस साउंड में चेंज करता हूँ। साउंड चेंज करने के लिए सबसे पहले ये साउंड पे ओके करना है। इसको डिलीट करने के लिए यहाँ पे डिलीट के ऑप्शन पे ओके करना है। ये डिलीट हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब हम जाएंगे यहाँ पे सेकंड नंबर पे ओके करना है। उसके बाद में साउंड इफेक्ट्स पे ओके करना है। उसके बाद में फेवरेट में जाना है। उसके बाद में ग्लिच वाली जो साउंड है इसको लेना है हमें। ये ग्लिच की साउंड यहाँ पे आ चुकी है। अब इसको थोड़ा जूम पहले ही ऑलरेडी है तो इसको थोड़ा आगे करना है। जो कट का निशान आपको देखना है इस तरीके से, इतना आगे होना चाहिए आपका, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए ट्रांजैक्शन के साथ में बहुत अच्छे से मैच हो चुका है। इस वीडियो को देखने के बाद में आपने सीखा कि ट्रांजैक्शन कैसे लगाते हैं विद साउंड। अभी क्या करना, आपको प्रैक्टिस करना है। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपको एडिटिंग आएगी। क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3 ये सारी आपने देख ली है अभी वीडियो, ठीक है। सभी क्लास का आपको प्रैक्टिस करते रहना, छोड़ना नहीं है कि आज की क्लास आपने देखी आज की प्रैक्टिस करो, ये नहीं है। सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। जितनी ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है उतनी ज़्यादा आपका एडिटिंग आएगी, ठीक है। तो जाइए प्रैक्टिस कीजिए। और कोई प्रॉब्लम है आपके माइंड में तो आप नीचे कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कीजिए। आपका भाई का मिशन है आप सभी की प्रॉब्लम का सलूशन करना, आप सभी को एडिटिंग सिखाना। चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।